नमस्कार सुप्रभात आपुनी चाय आछे न्यूज 18 अहोम नॉर्थ ईस्ट एया गुड मॉर्निंग 18 म जयंत माधव गोस्वामी आज देशत प्रथम पंचम पर्यायर लोकसभा निर्वाचन देशर 6 राज्य 2 केन्द्र शासित अंचल 49 टा समष्टित आज पुवा 7 बजार पर आरंभ হৈছে ভোট যুদ্ধ প্রতিটো ভোট কেন্দ্রত কটকটিয়া নিরাপত্তার মাজত আরম্ভ হৈছে ভোটদান প্রক্রিয়া বিহারৰ 5টা সমষ্টি ঝাড়খণ্ডৰ 3টা সমষ্টি মহাৰাষ্ট্ৰৰ 13 উৰিষ্যাৰ 5 উত্তৰ প্ৰদেশৰ 14 পশ্চিমবংগৰ 7 জম্মু কাশ্মীর আর লাডাখর এটাকৈ সমষ্টির বাবে হয়েছে ভোটযুদ্ধ ইপিনে 49টা সমষ্টিত আজি ইভিএমত বন্দী হব 695 গৰাকী প্রার্থীর রাজনৈতিক ভাগ্য 695 গৰাকী প্রার্থীর ভিতর 82 গৰাকী আছে মহিলা প্রার্থী পুৱা 7 বজাৰ পৰা ভোট গ্রহণ কেন্দ্র সমূহ আরম্ভ হয়েছে ভোটদান প্রক্রিয়া ইতিমধ্যে শাড়ি পাতিছে ভোটার সকল আজি কেইবাগৰাকী হেভিওয়েট প্রার্থীর ভাগ্য নির্ণয় হব বন্দী হব ভাগ্য ইভিএমত আজি দেশত পঞ্চম পর্যায়ের লোকসভা নির্বাচন দেশের 6 রাজ্য আর 2 কেন্দ্রীয় শাসিত অঞ্চলের মুঠ 49টা সমষ্টিত পুৱা 7 বজার পর আরম্ভ হয়েছে ভোটগ্রহণ প্রক্রিয়া প্রতিটি ভোটগ্রহণ কেন্দ্রত কটকটিয়া নিরাপত্তা বেষ্টনি গড়ি তোলা হয়েছে আমি পুনের জানাইছো বিহারত আছে 5টা সমষ্টি ঝাড়খণ্ড 3 মহারাষ্ট্র 13 উড়িষ্যাত 5 উত্তর প্রদেশত 14 পশ্চিমবঙ্গের 7 জম্মু কাশ্মীর আর লাডাখত এটাকৈ সমষ্টির বাবে আজি ভোটগ্রহণ প্রক্রিয়া আরম্ভ হয়েছে পুৱা 7 বজার পর আর আজি পঞ্চম পর্যায়ত মুঠ 695 গৰাকী প্রার্থীর রাজনৈতিক ভাগ্য বন্দী হব ইভিএমত ইয়ার ভিতর 82 গৰাকী হয়েছে মহিলা প্রার্থী এয়া বলিউডৰ সুপারস্টার অক্ষয় কুমার ভোটার হাতে ঠিয় হয়ে ভোটাধিকার সাব্যস্ত করেছে জনপ্রিয় অভিনেতাগৰাকীয়ে ভোটগ্রহণ কেন্দ্রত অভিনেতাগৰাকীক দেখি যথেষ্ট এক উৎসাহপূর্ণ পরিবেশে বিরাজ করা পরিলক্ষিত হল এয়া ভূতর শাড়ীত পরিলক্ষিত হয়েছে শাড়ী পতা জনপ্রিয় অভিনেতাগৰাকীক জনপ্রিয় অভিনেতা অক্ষয় কুমারে সাব্যস্ত করলে ভোটাধিকার মানে ভোট কিয়া আর উসি হিসাব সে পুরা ভারত ভোট করে যে উনকে দিমাগ মে সহি লাগে মুম্বাই মে কম লোক মতদান করতে কে লিয়ে নিকলতে হ্যায় উনকে লিয়ে ক্যা সন্দেশ অভি তো চালু হুয়া তুনে পহলে হি বোল দিয়া নেই মুঝে লাগতা হ্যায় ইস ওয়াক্ত বহুত জ্যাদা নিকলেঙ্গে আজ সুবহ দেখিয়ে সুবহ কে 7 বজে মে ইয়াহ পৌঁছ গিয়া থা সুবহ 7 বজে পোলিং বুথ খুল গিয়া থা করিবন না করিবন 500-600 লোক অন্দর মে খুদ দেখে হ্যায় তো আচ্ছা হি হোগা ইস ওয়াক্ত লাইন মে খড়ে রহে কে আপনে মতদান কিয়া সর এক সেলিব্রিটি তো ক্যা করু লাইন তোড় কে নিকল যাউ আগে দোবারা সিটিজেনশিপ মিলনে কে বাদ পহলি বার মতদান কর রহে হ্যায় সর হ্যাঁ জি বহুত আচ্ছা লাগ রহা হ্যায় বহুত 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 বড়িয়া লাগ রহা হ্যায় ইয়া উত্তর প্রদেশের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মায়াবতী মায়াবতী সাব্যস্ত করেছে ভোটাধিকার আর ভোটাধিকার সাব্যস্ত করে পুয়াই এনেদরে ক্যামেরার সম্মুখত পজ দিলে আঙুলিত ভোটার চিহ্ন দেখুয়াই নিজের ভোটাধিকার সাব্যস্ত করার কথা এনেদরে জনালে প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রীগুলো इस मौके तो मैं पांचवे चरण से जुड़े मतदाताओं से ये जोर अपील करती हूँ कि वो भी अपना वोट डालने जरूर अपने अपने पोलिंग बूथ पर जाएं। हालांकि मैं जब भी जिस भी चरण में वोटिंग होता है तो मैं हमेशा यही अनुरोध करती हूँ कि जलपान आदि आप बाद में करें, पहले अपना वोट डालने के लिए जरूर जाएं। तो यही मेरी दरखास्त अपील है। আর আজি পঞ্চম পর্যায়ের নির্বাচনতে ভাগ্য নির্ণয় হব বহুকেইগৰাকী হেভিওয়েট প্রার্থীর ভাগ্য নির্ণয় হব রায়বেরিলি সমষ্টিত কংগ্রেসের প্রার্থী রাহুল গান্ধীর রাহুল গান্ধীর বিরুদ্ধে প্রতিদ্বন্দ্বিতাত নামিছে বিজেপির প্রার্থী দীনেশ প্রতাপ সিং যাওয়াটো লোকসভা নির্বাচনতো দীনেশ প্রতাপ সিং অবতীর্ণ হয়েছিল সোনিয়া গান্ধীর বিরুদ্ধে এইবারও রাহুল গান্ধীর বিরুদ্ধে বিজেপির প্রার্থী হয়েছে দীনেশ প্রতাপ সিং और मैं रायबरेली में कमल खिलाने में सफल रहा। रायबरेली का बेटा दोपहर तक राहुल गांधी भी आ जाएंगे रायबरेली, ऐसा बताया जा रहा, खबर आ रही है। बिल्कुल, राहुल गांधी अमेठी भी आ गए थे, राहुल गांधी वायनाड भी आ गए थे और रायबरेली भी आ जाएंगे। जैसा आप कहते हैं, अमेठी से भी चले गए, वायनाड से भी चले गए और रायबरेली से भी चले जाएंगे, ये भी सत्य है। सर, रायबरेली में वायनाड के कुछ पत्थर लगे, माइल स्टोन लगे, उस पे क्या कहना चाहेंगे सर? 2000 किलोमीटर। मैंने कोई पत्थर नहीं लगवाया है, जिसने लगाया है वो जाने। फिलहाल
यहाँ से लगता है कि 2000 किलोमीटर होगा, मुझे तो आइडिया नहीं, मैंने कभी इस पर सोचा भी नहीं कि रायबरेली से वायनाड कितनी दूरी, क्योंकि मुझे कभी जाना आना नहीं होता और न कभी ईश्वर करे मुझे वायनाड जाने की जरूरत पड़े, लेकिन देश का हिस्सा है, कोई जरूरत पड़ेगी तो जा भी सकता हूँ। दिनेश जी, मुद्दों की बात करें, मुद्दों की अगर बात करें तो प्रियंका गांधी कह रही है कि रायबरेली में कांग्रेस ने बहुत काम किया है, उनके परिवार में बहुत ज्यादा यहाँ पे दिया है, तो उनको उम्मीद है कि वो यहाँ से सीट निकाल पाएंगे। आप मुझे बताएं, प्रियंका गांधी और राहुल गांधी ने रायबरेली और देश को क्या दिया है? अगर आप कह रहे हो कि उन्होंने बहुत कुछ दिया है, आप भी कह रहे हो, आप कह रहे हो कि उन्होंने कहा, ठीक बात है, आप यही मान लो उन्होंने कहा है, आप कह रहे हो कि उन्होंने ऐसा कहा है कि प्रियंका गांधी ने रायबरेली को बहुत दिया है। मुझे रायबरेली में एक सुई के नोक के बराबर प्रियंका गांधी, राहुल गांधी की सेवाएं आप बता दीजिए कि ये राहुल गांधी की सेवाएं हैं। और मैं कहता हूं मोदी जी और दिनेश सिंह की सेवाएं, एक गांव नहीं बचा जिसमें अगर मेरी सेवा का निशान 988 इस जनपद में गांव है, एक भी गांव में मेरी सेवा के निशान ना हो तो हम राजनीति से संन्यास ले लेंगे। और प्रियंका गांधी कहती हैं मैंने काम किया है, मैं पूछता हूं कभी भी काम किया तो अपने काम के नाम पर वोट क्यों नहीं मांगती हैं? आप तो कभी कहेंगी मेरी नाक दादी से मिलती है इसलिए मुझे वोट मिल जाए, कह देंगी कि साहब हमारे पिताजी के नाम पर वोट दे दो, कह देंगी कि हमारी दादी के नाम पर वोट दे दो। मैं पूछ रहा हूं दादा के नाम पर क्यों नहीं वोट मांग लेते? रायबरेली के सांसद फिरोज खान थे, उनके नाम पर क्यों नहीं वोट मांग लेते? वो तो आपके सगे दादा हैं, एक भी कोई अंतर नहीं है। आज तक राहुल गांधी, प्रियंका गांधी ने रायबरेली आकर के, रायबरेली के पहले सांसद कभी फिरोज गांधी का नाम लिया? आप मीडिया के लोग साक्षी हो, क्यों नहीं नाम लिया? तो जो आदमी इतना स्वार्थी हो जाए कि जिसके नाम से वोट ना मिले तो अपने दादा को छोड़ दे, तो रायबरेली मानती है? जिसने अपने दादा को दादा नहीं माना तो रायबरेली को कब मानेंगे? तो रायबरेली वासी पूरी तरह से सतर्क हैं और रायबरेली कमल खिलाने जा रही, मोदी जी के नेतृत्व में फिर से सरकार बनाएंगे और उस सरकार बनाने में रायबरेली के कमल भी उनके काम आएगा। धन्यवाद। या दिनेश प्रताप सिंह, रायबरेली बीजेपीर प्रार्थी दिनेश प्रताप सिंह, और दिनेश प्रताप सिंहे एनेदरे कांग्रेसक तुला धुना दिले, राहुल गांधी प्रियंका गांधीक तुला धुना दिया परिलक्षित होल। तब आदरणीय अमित शाह जी ने कहा होगा, लेकिन मैं समझता हूं कि आज की तारीख में रायबरेली अमेठी दोनों कमल खिल रहा है, कोई कंफ्यूजन नहीं बचा है। बार बार फिरोज गांधी का नाम ले रहे हैं, क्यों आपको लगता है कि राहुल जी प्रियंका जी बचना चाहते हैं फिरोज गांधी का नाम लेने का? ये तो उनसे पूछिए क्यों बचना चाहते हैं। अगर इसमें कोई संदेह हो कि राहुल गांधी जी के दादा का नाम फिरोज खान था जो रायबरेली के पहले सांसद थे, तो उन्होंने आज तक रायबरेली में आकर के अपने दादा का नाम क्यों नहीं लिया और दादी का नाम, नेहरू जी का नाम, पिताजी का नाम, सबका नाम ले रहे हैं, तो बीच में उनको क्यों छोड़ दे रहे हैं? क्या राजनीति इस स्तर की गिर जाएगी कि जिसके नाम से वोट न मिले तो आप दादा में कहना मना कर दो, दादा मानना मना कर दो? तो ये तो संभावित है, मुझे ये रायबरेली राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी को बड़े करीब से देखा, हो सकता आप पहली बार आए हो, वो तो आते जाते ही रहते हैं, जैसे अमेठी आए थे चले गए ना, वायनाड आए चले गए, वैसे रायबरेली आए, रायबरेली से भी चले जाएंगे, सबको आना जाना है। রায়বেরেলীত এইবার পদুম ফুলিব সেই আত্মবিশ্বাস প্রকাশ করেছে বিজেপির প্রার্থীগুলো। রাহুল গান্ধী কটাক্ষ করেছে, রাহুল গান্ধী আমেঠি এরি ওয়াইনাড পালেগৈ, আমেঠি হেরালে রাহুলে, ওয়াইনাডও হেরাব আর এইবার রায়বেরেলীও হেরাব রাহুলে, সেই কথা উল্লেখ করলে বিজেপির প্রার্থীগুলো। আনহাতে উত্তর প্রদেশের আমেঠি সমষ্টিটো ভাগ্য নির্ণয় হব কেন্দ্রীয় মন্ত্রী স্মৃতি ইরানী, কেবাগী হেভিওয়েট প্রার্থীর আজি ভাগ্য বন্দী হব ইভিএমত, স্মৃতি ইরানীর বিরুদ্ধে আছে কংগ্রেসের প্রার্থী কিশোরী লাল শর্মা। লখনৌ সমষ্টিত ভাগ্য নির্ণয় হব বর্তমানের কেন্দ্রীয় প্রতিরক্ষা মন্ত্রী রাজনাথ সিংর। ক্রমাগতভাবে তৃতীয়বারের লখনৌ সমষ্টির প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছে 72 বছরীয় বিজেপি নেতা তথা উত্তর প্রদেশের ভূতপূর্ব মুখ্যমন্ত্রী রাজনাথ সিংয়ে। লখনৌ সমষ্টির প্রতিদ্বন্দ্বিতা করিয়েই দেশের গৃহমন্ত্রী আর প্রতিরক্ষা মন্ত্রীর দরে গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্ব পালন করে অহা রাজনাথ সিংর বিরুদ্ধে আছে আন 9 প্রার্থী। তার ভিতর শক্তিশালী প্রার্থী হিসাবে অবতীর্ণ হয়েছে সমাজবাদী পার্টির প্রার্থী রবিদাস মেহরত্রা। মেহরত্রা 3 বিধায়ক, ভাগ্য নির্ণয় হব মুম্বাই নর্থর বিজেপি প্রার্থী পীয়ূষ গোয়েলর, বিহারের হাজিপুর সমষ্টির এনডিএ তথা এলজেপি নেতা চিরাগ পাসওয়ানেরও ভাগ্য বন্দী হব ইভিএমত, বিহারের চরণ সমষ্টির বিজেপির প্রার্থী তথা কেন্দ্রীয় মন্ত্রী রাজীব প্রতাপ রুডির বিরুদ্ধে যুঁজ দিছে আরজেডি নেতা রোহিণী আচার্যয়।
जम्मू काश्मीर बारामूला समित भाग्य निर्णय हम इंडी एलायस नेता तथा नेशनल कन्फारेन्स नेता जम्मू काश्मीर भूतपूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्लार और इतिम्य पंचम पर्या निर्वाचन में भाग्य निर्णय हम कांग्रेस नेता राहुल गांधी 2019 सन गांधी पर दुर्ग स्वरूप उत्तर प्रदेश अमेठी समित पराजय बरण कर पाशन यबार कांग्रेस आन एट शक्तिशाली दुर्ग रायबरेलीद्वंदा कर राहुल गांधी 20 मेत अमेठी और रायबरेली आज दुटा समस्ते भोटुद्ध आरम्भ पुवा 7 बजार मनोनयन दाखिल अंतिम दिना रायबरेली समित राहुल गांधी प्रार्थी हिसाब घोषणा कर पाशरे राहुल गांधी हो जोरदार प्रचार अभियान चलाइल कांग्रेस तथा इंडी एलायस एकांश वियागम नेतए राहुल भग्नी प्रियंका गांधी तथा कांग्रेस नेतए रायबरेली प्रचार चलते इंडी एलायस अंशीदारी तथा समाजवादी पार्टी मुरब्बी अखिलेश यादव राहुल गांधी हो प्रचार चलते लक्षणियों 2002 सन मातृ सोनिया गांधी प्रतिनिधित्व समस्तिर उत्तराधिकारी हम विचार से राहुल गांधी रायबरेल बीजेपी प्रार्थी दिनेश प्रताप सिंह बीजेपी विधायिका अदिति सिंह असहजोगित सम्मुखीन हर बता विधायिका गोराकी प्रचार सभा भाग लरत आए पूर्व कांग्रेस नेतृगढ़ बीजेपी जोगदान कर 2022 सन विधानसभा निर्वाचन जयलाभ कर रायबरेल बीजेपी प्रार्थी हिसाब से अदिति सिंह नाम उच्चारित समित दिनेश प्रताप सिंह प्रार्थित्व दियार अदिति सिंह प्रचार भाग नोलोटे बीजेपी किसु अस्वस्ती पेल इपिने अमेठी समित शक्तिशाली स्थित आए बीजेपी प्रार्थी तथा केन्द्रीय मंत्री स्मृति ईरानी केन्द्रीय मंत्रीगढ़ 2019 सन निर्वाचन अमेठी समित कांग्रेस नेता राहुल गांधी 55,000 भोटत पर 2004 सन क्रमगत भावे 2019 सन पर्यत राहुल गांधी दखलत आसिल अमेठी आज पंचम पर्यायर भर आटाइक चर्चित समस्टिटे रायबरेली समि 2019 सन अमेठी हेरुआ से राहुले और 2024 सन साधारण निर्वाचन मातृ समि रायबरेल प्रतिद्वंदा कर बलिउडर जनप्रिय अभिनेत्री जानवी कपूर जानवी कपूरे भोटाधिकार सब्यस्त दृश्य आम देखा श्रीदेवी कन्या जनप्रिय अभिनेत्री बलिउडर अभिनेत्री जानवी कपूरे भोटाधिकार सब्यस्त कर भोटर शारी ठिय हल भोटर शारी ठिय हो भोटाधिकार सब्यस्त कर केमेरार सम्मुख भोटदान कर आंगुल चिह्न देखा बार्ता दिले या पीयूष गोयल महाराष्ट्र एट भोटग्रहण केन्द्र भोटाधिकार सब्यस्त बीजेपीर हेवी वेट प्रार्थीगढ़ बलिउडर आन एगी जनप्रिय अभिनेता या फारहान आख्तार फारहान आख्तारे भोटाधिकार सब्यस्त पुवार भगते महाराष्ट्र मुम्बई भोटग्रहण केन्द्र भग्नी जया आख्तार और मातृक फारहान आख्तारे भोटाधिकार सब्यस्त कर भोटग्रहण केन्द्र समूह साधारण जनता शारी पाती भोटाधिकार सब्यस्त कर बलिउड सेलिब्रिटी सकले राइजक ऊल आहान जाना निजर बहुमूलिया भोट दी एन सुस्थ गणतंत्र गठन कर आहान जाना पर चार फेजेस में हम लोग आ गए। अब आगे के जो तीन फेजेस हैं, आज पांचवें चरण का है, छठे सातवें चरण में आप देखिएगा हम लोग 400 के लक्ष्य के पास होंगे। एखन सुस्थ सरकार गठन करिबलै एगराकी दायित्वशील नागरिकर परिचय दी भोटाधिकार सब्यस्त करिबलै आहिसे साधारण जनता लगते बलिउडर सेलिब्रिटी सकल आरो एया विशिष्ट उद्योगपति अनिल अम्बानी अनिल अम्बानी पुवाय भोटर शारी ठिय हो भोटाधिकार सब्यस्त करिले या पंचम पर्यायर भोटुद्ध यार सतटा पर्यात अनुषित 2024 साधारण निर्वाचन और दूटा पर्याय बाकी आसे आज पंचम पर्यायर भोटुद्ध 49टा समष्टिर पुवा 7 बजार चलिसे भोटग्रहण प्रक्रिया या अनिल अम्बानी भोटाधिकार सब्यस्त कर ऊल अहार दृश्य
थैंक यू सर।